हेलो दोस्त, स्वागत है आज के हमारे नए ब्लॉग में। ये हमारा वोल्टास का VRF आउटडोर है। पुरानी मॉडल वाली आउटडोर है ये। इसमें एक कंप्रेसर इन्वर्टर और एक फिक्स 1 और एक फिक्स 2 का कंप्रेसर होता है। ये 3 कंप्रेसरों वाली मशीन है। इसमें 410 नंबर के गैस लगता है। आज इसका हम लोग 3 इंडोर को डिसमेंटल किए हैं और दोबारा हम लोग इंस्टॉलेशन करके इसमें N2 टेस्टिंग करेंगे और फिर इसके बाद कमीशनिंग करेंगे इसको।